हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल की एक और नई वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं 60,000 रुपीज़ का पीसी बिल्ड। जानेंगे कौन से बेस्ट ऑफ द बेस्ट कंपोनेंट्स रहने वाले हैं हमारे पीसी बिल्ड के लिए और कितनी ज़्यादा अच्छी हमको ये परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा। ये पीसी बिल्ड एक गेमिंग पीसी बिल्ड है। वीडियो एडिटिंग का पीसी बिल्ड जल्दी आने वाला है अपने चैनल पे, तो स्टे ट्यून फॉर दैट। पर तब तक के लिए चलो इस वीडियो को हम करते हैं शुरू। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हमारे प्रोसेसर से। तो प्रोसेसर के लिए हमने चुना है AMD का Ryzen 3 3100 4 कोर्स 8 थ्रेड्स का प्रोसेसर है। काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर है हम फॉर द गेमिंग, क्योंकि हमको इसमें वीडियो एडिटिंग नहीं करनी, तो काफ़ी अच्छी गेमिंग परफॉर्मेंस हमको ये प्रोवाइड करवा देगा फॉर द प्राइस। क्योंकि सिर्फ 9,000 रुपये के साथ आता है, पर इसकी जो सिंगल कोर परफॉर्मेंस है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, जिसकी वजह से आपको गेमिंग में काफ़ी अच्छे फ्रेम रेट देखने को मिलेंगे। Ryzen 5 3600 जितनी आपको ये परफॉर्मेंस देगा गेमिंग के अंदर, तो 9,000 रुपीज़ के अंदर काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर है ये फॉर गेमिंग। तो इसी वजह से हमने ये चुना है प्रोसेसर। तो चलो अब इस प्रोसेसर को पेयर करने के लिए हम मदरबोर्ड चूज़ करते हैं। तो मदरबोर्ड के लिए मैंने चुना है MSI का B450 Pro VDH Max। ये भी काफ़ी एक अच्छा मदरबोर्ड है, 4 डिम स्लॉट्स के साथ आता है। मीडियम टाइप के आपको VRM सेक्शंस देखने को मिल जाते हैं, जो कि हमारे प्रोसेसर को हैंडल करने के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और इसकी पावर डिलीवरी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अगर आप ये वाला मदरबोर्ड नहीं लेना चाहते तो आप ASRock का B450M स्टील लेजेंड्स भी ले सकते हो। वो एक 8GB वाला मदरबोर्ड है और सेम प्राइस के साथ आता है लगभग। तो दोनों में से आप कोई भी मदरबोर्ड ले सकते हो, दोनों ही काफ़ी ज़्यादा अच्छे परफॉर्म करेंगे हमारे बिल्ड के हिसाब से। अगेन इट्स अप टू यू कि आप कौन सा मदरबोर्ड लेना चाहते हो, कौन से ब्रांड के साथ जाना चाहते हो, क्योंकि दोनों ही मदरबोर्ड काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं और दोनों ही मदरबोर्ड हमारा आराम से काम करवा देंगे। तो ये तो हो गई मदरबोर्ड की बात। अब सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट की बात करते हैं, जो कि हमारा ग्राफिक कार्ड होने वाला है गेमिंग पीसी के अंदर। तो ग्राफिक कार्ड हमने 60,000 के बजट के अंदर लिया है 1660 सुपर। किसी भी ब्रांड के साथ आप जा सकते हो, जो भी आपको वैल्यू फॉर मनी ब्रांड लगे आप उसके साथ जा सकते हो, जिसके कार्ड आपको सबसे ज़्यादा सस्ते मिलते हैं। मैं कोई ब्रांड इसमें प्रेफर नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि आपकी डील के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा वैल्यू फॉर मनी कार्ड मिलता है। तो आप सबसे सस्ता जो भी ब्रांड आपको मिलता है 1660 सुपर के अंदर, तो आप वही ले सकते हो। इस प्राइस के अंदर काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करेगा और आपको 1080p 60 FPS की गेमिंग आराम से करवा के देगा, काफ़ी आने वाले टाइम तक भी। बहुत ही ज़्यादा अच्छा ग्राफिक कार्ड है। 6GB की VRAM के साथ आता है, जो कि हमारी गेम को प्ले करने के लिए मोर देन इनफ है अभी के लिए फिलहाल। आप इसमें कोई भी गेम अल्ट्रा सेटिंग्स पे रन कर सकते हो। तो चलो अब बात करते हैं रैम की। तो रैम के लिए मैंने चूज़ किया है Corsair की Vengeance LPX 88GB की 2.6, ताकि हमारी रैम चले डुअल चैनल मेमोरी पे और हमको काफ़ी ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिले। 16GB आज के डेट के हिसाब से होनी चाहिए एक पीसी बिल्ड के अंदर, और ये काफ़ी ज़्यादा स्वीट स्पॉट है अभी के लिए। तो 88GB की हमने 2 स्टिक इंक्लूड करी है। आपकी डील के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको 3200 मेगाहर्ट्ज़ वाली मिलती है या 3000 मेगाहर्ट्ज़ वाली मिलती है। दोनों में से आप कोई भी ले सकते हो, क्योंकि एट द एंड आप जब पीसी बिल्ड करोगे उसके बाद आप उसको थोड़ी बहुत तो ओवरक्लॉक करने ही वाले हो। तो ये तो हो गई हमारी रैम। अब इन सभी को पावर देने के लिए मैं बात करता हूँ पावर सप्लाई यूनिट की। तो Corsair की CV450 आप ले सकते हो। 80+ ब्रोंज सर्टिफाइड पावर सप्लाई है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी एफिशिएंसी के साथ आपको देखने को मिल जाती है और Corsair जैसे ब्रांड के साथ आपको देखने को मिलती है। मैं भी इसे बहुत टाइम से यूज़ कर रहा हूँ और काफ़ी ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देता है ये भी। मैं यूज़ कर रहा हूँ Corsair की VS550। ये एक सिल्वर रेटेड पावर सप्लाई है, पर काफ़ी ज़्यादा अच्छी परफॉर्म कर जाती है तब भी। तो ये तो मैं रिकमेंड कर रहा हूँ आपको ब्रोंज रेटेड पावर सप्लाई। तो एफिशिएंसी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होने वाली है आपके लिए और रिलायबिलिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, क्योंकि ये Corsair की तरफ से आती है। बहुत ही ज़्यादा अच्छी पावर सप्लाई है, आप इसको ज़रूर से ले सकते हो। ये तो हो गया हमारा मोस्ट ऑफ द बिल्ड कंप्लीट। अब मैं बात करता हूँ हमारे स्टोरेज सोल्यूशन के बारे में। तो स्टोरेज सोल्यूशन के लिए मैंने ली है एक 250GB की M.2 SSD। किसी भी ब्रांड के साथ आप जा सकते हो। मैंने ली है यहाँ पे WD की SSD। हमारे सिस्टम को काफ़ी ज़्यादा फास्ट बना देती है और सिस्टम का बूटअप काफ़ी ज़्यादा क्विक कर देती है। तो आपको जो परफॉर्मेंस मिलेगी वो एक काफ़ी ज़्यादा अच्छी मिलने वाली है, क्योंकि हमारा हार्डवेयर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और हमने जो SSD इंक्लूड करी है वो भी काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। तो आपका सिस्टम काफ़ी ज़्यादा फास्ट रन करेगा। और मास स्टोरेज की बात करूँ तो मास स्टोरेज के लिए मैंने लिया है यहाँ पे 1TB की WD की ब्लू 7200 RPM पे बेस्ड है। मास स्टोरेज के लिए यूज़ होती है बहुत ही ज़्यादा, तो मास स्टोरेज के लिए मैंने ये इंक्लूड करी है। तो अब बात करता हूँ मैं कैबिनेट की। तो कैबिनेट के लिए मैंने चिपट्रॉनिक्स की GX3000 चुनी है। आप कोई और कैबिनेट भी ले सकते हो। GX3000 मैंने इसलिए चुनी है कि इसमें आपको 4 प्री इंक्लूडेड फैन देखने को मिल जाते हैं, जिसमें फ्रंट के साइड में 3 आपको RGB फैन देखने को मिलते हैं। फ्रंट के साइड में आपको मैश विद डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। तो एयर फ्लो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होने वाला है इस कैबिनेट का। डिज़ाइन भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। साइड में आपको टेम्पर्ड ग्लास भी देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा अच्छी कैबिनेट है और हमारा बजट हमको ICE 511 MTB यूज़ करने के लिए अलाउ करता है। तो आपको वो कैबिनेट थोड़ी सी अच्छी ज़्यादा पसंद आती है, तो आप उसके साथ भी जा सकते हो। वो भी एक सेम फीचर्स के साथ कैबिनेट आती है, पर थोड़े से डिफरेंट लुक्स के साथ आती है। अगेन आपकी प्रायोरिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन सा कैबिनेट चाहिए। दोनों ही बजट के हमारे अंदर लाई करती है, तो आप दोनों में से कोई भी कैबिनेट को ले सकते हो।
अगेन जितनी भी सारी मैंने प्रोडक्ट की बात की है आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक देखने को मिल जाएगा। अगर आप वहां से जाके कुछ बाय करना चाहते हो तो जरूर से कर सकते हो टू हेल्प दी चैनल। तो बस दोस्तों यही था आज की वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मैं मिलता हूं आपसे तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में।